हाय। क्या आपको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है? बार बार खांसी आती है या पोल्यूशन और एलर्जी से चेस्ट टाइट लगता है? ऐसे केसेस में डॉक्टर्स कॉमनली प्रिस्क्राइब करते हैं साल्बुटामोल, लेवोसाल्बुटामोल, मोंटेलुकास्ट। ये मेडिसिन्स हेल्प करती हैं एयरवेज को ओपन करने में, वीजिंग और ब्रेथलेसनेस कम करने में, एस्थमा और ब्रोंकिटिस कंट्रोल करने में, पोल्यूशन और एलर्जिक कॉफ से बचाव में। जनरल डोसेज जो कॉमनली फॉलो की जाती है सल्बुटामोल, लेवोसाल्बुटामोल, इनहेलर 1-2 puffs as needed up to 3-4 times daily. Tablet Mascent syrup if prescribed 2 to 4 milligram 2-3 times daily. Montelukast adults 10 mg once daily, usually at night. चिल्ड्रन डोज एज के अकॉर्डिंग एडजस्ट होती है। ये सिर्फ जनरल इन्फॉर्मेशन है। एग्जैक्ट डोज पेशेंट की एज, सेवेरिटी और मेडिकल कंडीशन पर डिपेंड करती है, इसलिए ये मेडिसिन्स हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही लें। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगी हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फॉलो करें फॉर मोर मेडिकल अवेयरनेस।